क्वेश्चन मार्क कर दो अगर। ये तो सिटअप कर रहा है यार असल में। आई ओई ओई टोई चुई चुई कोई नुई टोई चुई सोई ओई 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 ओई। अच्छा, वालेकुम सलाम। लाइव शेयर करी। पनिशमेंट से मैं भागने वाला बंदा नहीं हूँ, याद रखना, लेकिन पनिशमेंट से भागोगे नहीं यार वैसे ज़्यादा तुम इतना सूखा है, थोड़ा सा खाना खाओ यार। खाना अभी यार मेरे को ना स्ट्रेस बहुत है यार इधर, सच्ची में। अभी थोड़ा सही हो जाऊंगा, मुश्किल नहीं। थोड़ा सा खाना खाओ ज़्यादा। प्रिंस वो एंड पे मारेंगे, प्रिंस वो बड़ा रहमान साथी माने ना, थैंक यू। वो यार हमें तो ऐसा मजाक करते हैं, हमारा तो नाम ही लड़की से नफरत हो गया है कसम से। झूठा। चलो चलो ये राल टपक रही है बेट। रहमान थैंक यू ब्रदर। मनन अब्दुलरहमान केक ब्रदर। ओ लग सके वो घटा यार, मारा जाता है। थैंक यू ब्रदर। हो गया प्रिंस, एक गेम तो हमने जीत ली। चल मुश्किल नहीं है। ये देखिए अगर इसमें स्कोर आया तो ठीक है, ये डबल आना चाहिए, डबल क्यों नहीं आ रहा? गाइस दूसरे लोग जरा फूल पत्ते मारो, ज़्यादा तुम्हारे लोगों को बोलो फूल पत्ते मारे दूसरे लोग, तो फिर शायद डबल आएगा। डबल आता है ना, डबल रुक जाता है। माना थैंक यू अब्दुलरहमान साहब और सरटूल फॉलो करें। ग्लव्स है, ग्लव्स यूज करो, किसी के पास बूस्टर वगैरह। गाइस सारे डबल टैप करो, शेयर करो यार। इसको एक हुक्म तो दिला के जाऊं, गुस्सा आया। अच्छा ये जो लोग ग्लव्स बेचते हैं, इसका क्या फायदा है? इसका फायदा अगर अभी कोई मारेगा ना, अभी पता चलेगा इसका क्या फायदा। वो तुम्हारा गिफ्टर है ना, उसको बोलो वो अब्दुलरहमान शुक्रन। ये जमा तो मारता है इधर अब्दुलरहमान, ये देखो वो तो अभी से भी मारता है। वो तो डबल मबल नहीं देखते, वो ऐसे ही मारते। क्यों उसको इतना हमारे पीछे पड़ गया वो है? उसको नहीं, ज्यादा तुम्हारे पीछे नहीं पड़ गया, हमारा दोस्त। हमारे पीछे नहीं पड़ा तो फिर क्या पड़ा? तुम्हारे पीछे नहीं पड़ा यार, हम आगे से मारते हैं। आगे से मारता? आगे से बड़ा बड़ा मारो, फिर जाओ दिखाओ कोई सही पावर दिखाओ। ऐसे क्या छुटकू मुटकू तुम्हारे साथ तुम गाइस सारे डबल टैप करो, देखो पहले सब डबल टैप करो, शेयर करो यार। ये अब्दुलरहमान भी पठान है क्या? वो यार पठान पंजाबी का बात नहीं करो ना, फिर नहीं मगर मैंने पठान को बुरा तो नहीं मुझसे कहा। नाराज होता है कसम से। फिर लोग मुझसे नाराज होते हैं। सारे पठान बहुत पसंद करते हैं और कुछ पठान मुझे पठानी भी कह देते हैं। मैंने बुरा थोड़ी बोला, मैं पूछ रही हूँ तुम्हारा जात क्या है? गाइस ये स्टक क्यों हो गया? ये स्टक क्यों हो गया? कुछ तो गड़बड़ है। वालेकुम अस्सलाम। क्या रिकॉर्डिंग कर रही हूँ? नहीं तुम स्टक हुए, मेरे तरफ से स्टक नहीं हुआ। रिकॉर्डिंग क्यों करूंगी? यस प्रिंस बोले। सारे डबल टैप करो, शेयर करो यार। वालेकुम अस्सलाम। आई एम हियर, टेल मी। मनन अब्दुलरहमान थैंक यू ब्रदर। डबल आना चाहिए, एक दो फूल और मारो गाइस, एक दो फूल और मारो। डबल आएगा, डबल आएगा। डबल में तुम कौन सा फूल मारो और जस्ट यूज द बूस्ट। ब्रीथ दी खपल दी के प्लास्टिक दी खपल दी खपल दाखला कच्चा कच्चा थैंक यू जाकी, थैंक यू प्रिंस। यार यूज द बूस्ट, यूज द बूस्ट, नो प्रॉब्लम। दलत मनन थैंक यू अब्दुलरहमान सर टूल पालो के वाखले मनन थैंक यू। सारे डबल टैप करो, शेयर करो। क्या है एजी? क्या है? तुमने जिंदगी में खुशी मुशी देखा है कि नहीं? मैं खुशी देख रही हूँ, मुझे जब सपोर्ट आता है मैं खुश होती हूँ, मैं खुशी देखती हूँ। अच्छा क्या ब्राह्मण माना नहीं, ऐसे पूछ रहा हूँ कुछ जिंदगी में खुशी देखा है कि नहीं? बस पूरा दिन ऐसे ही जिंदगी गुजर गई है। क्या मतलब? मुझे समझ नहीं आ रहा। थैंक यू अब्दुल। यार अच्छा डबल क्यों नहीं आ रहा यार? यार ये जियारत पनौती डबल ही नहीं आ रहा। वैसे कसम से यार बिना डबल के खेल रहे हैं लोग। ये बोलते हैं क्या मतलब खुशी का? तुम क्या कहना चाह रहे? मुझे समझ नहीं आ रही। ये डबल मीनिंग कुछ नहीं, मतलब जिंदगी में कुछ खुशी देखा है कि नहीं? ऐसे ही हमारा मुजरद जैसा गुजर गया। हमें और खुशी देखना, हम वेट कर रहे हैं। अच्छा फिर सही। और दूसरी बात ये
दूसरी बात ये कि तुम क्या मुजर्रद गुजर गए। थैंक यू अब्दुल। दूसरी बात ये कि भाई तुम ये कोई ऐसे मुजर्रद नहीं गुजरा, तुम जर्मन में बैठा है, पता नहीं किस किस को खा के बैठा है। मुंह बंद करो अपना, सुनाएगा सही ओ वाला। यार इधर मजा नहीं आता। थैंक यू यार। डबल माफी दे बिल वल्ला शनो हादे। देसी लड़की देसी होता है, पता है, उसका मजा ही कुछ और है सच्ची में। ओ अब्दुर्रहमान अलते يا سلام كفو برنس. ليش ما تخبر برنس؟ والله كفو उसे वकड़ा प्रिंस में रिकॉर्ड करती है। क्या किया, ये मेरा पहला शेर है यार ये मंथ में। सड़ी डेरा सा तो उसा मुझे वकड़ा इतना अफसोस हो रहा है मैंने रिकॉर्ड नहीं किया। कफू वल्ला प्लीज मुझे बता देते अगर आप। मेरी तो ईद हो गई। यस वलीउल्लाह सरा राजा कना राजू का मन वलीउल्लाह सरा बम कप लगो खागा। अब तुम क्या करोगे? ऐसा नहीं बोले, ऐसा नहीं बोले। क्या करोगे? अब तुम बैक सिटअप्स भी लगाओ और साथ में ना चोली के पीछे डांस भी करो। अभी तक 25 सेकंड बाकी है। मानन अब्दुर्रहमान थैंक यू। प्रिंस के आगे कुछ नहीं। ही इज प्रिंस। नो वे नो चांस। ऐसा नहीं बोला करो, ऐसा नहीं बोला करो। लोग आ जाते यार हैं। बिना डबल के खेले हैं वो और बिना बताए। इमेजिन करो। कफू वल्ला कफू प्रिंस वल्ला कफू। लास्ट तगोरी मरगर लास्ट तगोरी। मनना थैंक यू अब्दुर्रहमान। मनना थैंक यू ब्रदर। बल्कि पे पनिशमेंट हो यार पर डबल के। चलो हुक्म बोलो। बैक सिटअप्स लगाओ। दूसरा वो भी 40। दूसरा 30 लगाओ। 30 है। दूसरा चोली के पीछे गाना लगाती हूँ, दुपट्टा ढक के डांस करना है ऐसे करके। तीसरा बस करो ना ये 2 यार। ओके तुमको मैं बैक सेटअप करवा के जाऊंगा। तुम नहीं करवा सकते, दफा हो जाओ। सच्ची में प्रिंस कफू वल्ला प्लीज मुझे बता देते नेक्स्ट टाइम। एटलीस्ट क्वेश्चन मार्क या कुछ ही रख देते, मैं रिकॉर्ड कर लेती यार। किसी ने रिकॉर्डिंग की है गाइस? किसी ने ये शेयर के रिकॉर्डिंग की है? सेंड मी। अगर किसी ने ये वाले शेयर की रिकॉर्डिंग की है तो प्लीज मुझे सेंड करो। इंस्टा पे सेंड करो। SZ मेकअप आर्टिस्ट मेरा इंस्टा है। SZ_makeup_artist। अगर शेयर की है तो इंस्टा पे सेंड करो। ओके जस्ट मुझे सेंड कर, मुझे क्वेश्चन मार्क कर दो अगर। ये तो सिटअप कर रहा है यार असल में। आई ओई ओई टोई चोई चोई कोइन नुइन टोइन चोइन सोई ओइन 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 ओइन। अच्छा वालेकुम सलाम। लाइव शेयर के। पनिशमेंट से मैं भागने वाला बंदा नहीं, याद रखना, लेकिन पनिशमेंट से भागोगे नहीं यार। वैसे ज़्यादा तुम इतना सूखा है, थोड़ा सा खाना खाओ यार। खाना अभी यार मेरे को ना स्ट्रेस बहुत है यार इधर सच्ची में। अभी थोड़ा सही हो जाऊंगा, मुश्किल नहीं। थोड़ा सा खाना खाओ ज़्यादा। खाना बहुत का है। वालेकुम सलाम। कुछ फील ही नहीं हुआ यार कि इसका कुछ सिटअप्स था। वल्ला गाइस को फील हो तावी बिया खैरात। ओ माय वालेकुम अस्सलाम। डबल टैप मार करो, डबल टैप। हाँ डबल के बदरी जरा पनिशमेंट है। डबल आ गया गाइस सारे डबल आ गया। 3000 पनिशमेंट 3000 पनिशमेंट है। माना ना थैंक यू। ओ कोई बात नहीं यार। इधर मैं 8 साल से हूँ, मुझे बहुत स्ट्रेस है। छोटा खेलो लेकिन 2-3 ऐसी खेल। द्वाकसान मार करो, द्वाकसान डबल के द्वा गुड रहमान। माना ना थैंक यू ब्रदर। द्वाकसान यो बल डबल को लाओ के मार करो, डबल को लाओ के। डबल खोलो सारे मिलके। अब गाइस सारे मिलके डबल तो खोलो ना। डबल खोलो सारे मिलके, डबल खोलो यार। डबल खोलो डबल के अब्दुर्रहमान। डबल के 15,000 पनिशमेंट है। 69 रैंकिंग हो गई है मेरी डबल के। अजमल आफरीदी मनना अब्दुर्रहमान मनना रफीउल्लाह मनना डबल के मार करो 15,000 पनिशमेंट है। डबल के शेयर करो यार, सब डबल टैप करो, शेयर करो यार। 15,000 पनिशमेंट है। डबल के मार बिस्मिल्लाह
सब डबल टैप करो, शेयर करो गाइस। बिस्मिल्लाह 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 बिस्मिल्लाह। गेम नहीं हारनी यार, कोई और भी है तो प्ले करो। मनन अगर अब्दुर्रहमान मनन अब्दुर्रहमान आओ कना फिर शेयर करो। डबल टैप करो अब्दुर्रहमान मनन थैंक यू डबल टैप करो मरगर डबल टैप जीत के दिखाएंगे हम। जैसे हम जीते हैं वैसे तो तुम्हारा नाम मुमकिन है जीतना। वैसे वो ऐसा नहीं बोले यार, इधर आ जाते हैं। ऐसे ऐसा नहीं बोलूंगी बोलो। मैं, क्यों ना बोलूं? ऐसा नहीं ऐसा ही बोलो। बोलूंगी मैं, जैसे हम जीते हैं ना। नो लेवल। मनन अब्दुर्रहमान तुम याद रखोगे जाने के बाद भी प्रिंस याद ने रखोगे। ऐसा जिताया है याद ना। याद रखना आ जाते हैं, सच्ची में मजाक नहीं कर रहा हूँ। दम नहीं है यार। डबल टैप करो, दम तुम्हारे वालों में नहीं है, इधर तो है। बस कर दो, शेर आया है, और कौन सा दम दिखाए तुम्हें? क्या दम नहीं है शेर तुम्हें। आया, ये देखा टफ अब्दुर्रहमान हुई थैंक यू ना ब्रदर। कफू या प्रिंस, वल्ला कफू, वल्ला कफू, वल्ला वन मैन आर्मी यार, ही इज वन मैन आर्मी। अभी तो मेरे रहमान व्यूज से भी तो इतने बुरा खराब खेलता। हुए हैं, इमेजिन करो। ये देखा लास्ट क्या तक फुल लास्ट फन में लास्ट अब्दुर्रहमान लास्ट तक ब्रदर। लास्ट तक लास्ट जा प्ले तक तेरी ऐसा क्या हो गया? स्कोर के हिसाब की पनिशमेंट दो हल्की सी। वही कह रहा हूँ, 5,000 की पनिशमेंट है, 4,000 की पनिशमेंट नहीं है। 4,000 की तो पनिशमेंट नहीं है ना, 5,000 की अब्दुर्रहमान थैंक यू ब्रदर। लोग अरे साथ में तो पहली पनिशमेंट तुम्हारी। नहीं नहीं, 5,000 पे पनिशमेंट है ज्यादा। नहीं 3,000 पे लापड़ा नहीं। मैंने नहीं बोला, 3,000 नहीं झूठ मत बोलो, मैंने 5,000 पे पनिशमेंट शुरू में तुमको बोला है। ज्यादा फिर सख्त पनिशमेंट दूंगा, याद रखना। 5,000 पे पनिशमेंट है, फिर झूठ सख्त मत बोलो। हाँ मैं याद रखा हुआ है, 5,000 ओके ओके पनिशमेंट फिर सख्त होगा, याद देखना। ओके 5,000 पे बैक सेटअप पनिशमेंट करवाऊंगा तेरे को। जायज खेलो ना यार। ओके वेलकम रिजा, जायज रहमान, खेलो, मनन। प्ले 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 जायज, मनन अब्दुर्रहमान थैंक यू ब्रदर। प्ले फेयर ना। सारे डबल टैप करो, शेयर करो यार, कब से मनन थैंक यू डबल था सबर होगा अब्दुर्रहमान डबल था ब्रदर डबल था मरगरो डबल के 3,000 पे शरीका अब्दुर्रहमान थैंक यू ब्रदर। 71 हो गया मेरा लेवल। डबल था मरगरो डबल टैप कवई डबल राशि डबल टैप कवई डबल पे राशि डबल टैप कवई डबल पे राशि मनन थैंक यू अब्दुर्रहमान और सर टूल पालो कई मरगरो मनन थैंक यू ब्रदर। वेट पर डबल संग ये खैर दे और तासु संग ये तबीयतुना खरी। गाइस फूल मारो यार, डबल आएगा, फूल मारो डबल आएगा। गुलू मरगरो पे शरीका गुलू ने डबल राशि मनन थैंक यू अब्दुर्रहमान दा कर डबल आ गया डबल आ गया, बिस्मिल्लाह। फाइल क्लोज तुम्हारा आज। चलो चलो, फाइल तो तुम्हारा क्लोज किए अब्दुर्रहमान साफी हमने। तुम्हारा शेर फाइल मार क्लोज फाइल कर लेगा क्लोज तुम्हारा किए। अब्दुर्रहमान साफी ओके बोलो, उतना बोलो। थैंक यू ब्रदर। गाइस कप्सू सारे डबल टैप करो, शेयर करो। दो डोनट अब्दुर्रहमान मनन थैंक यू ब्रदर। हाँ यार सिद्धि,
डबल कुलाव के मार करो डबल अब्दुलरहमान डबल कुलाव के डबल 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 खोलो ना, कोई डबल तो खोलो। क्या हो गया, 2 परफ्यूम तो मारो, डबल खोलो। एक बंदे पे मत बैठो गाइस, डबल खोलो। एवरीवन टुगेदर, डबल डबल डबल, वी नीड डबल गाइस। रहमान साफी और सरटोल लतरुह जौला गाइस, लतरुह जौला जाकिया सानी वेलकम गाइस, डबल वेलकम जाकिया सानी जिने डेरा वो सारा जिने वो सकी कि ना डबल कुलाव डबल डबल तो खोलो जी। प्रिंस बोले डबल तो खोलो ना। डबल की 50,000 हमारी पनिशमेंट है डबल के जाकिया सानी थैंक यू इन डबल वेट इन डबल थैंक यू जाकिया थैंक यू इन डबल एवरीवन इन डबल वरेगा डबल कुलावशी अब्दुलरहमान वरेगा डबल कुलावशी वस डबल दे डबल के डबल वो डबल के टोल पे शरीक हमारे को 50,000 पनिशमेंट है नाउ इन डबल 5,000 पनिशमेंट वारे को इंशाल्लाह थैंक यू जाकिया थैंक यू ब्रदर थैंक यू जाकिया डबल के मार करो डबल के यस प्रिंस ओके डन। हमारे लोग डबल में नहीं मारते बोलते आखिर में मारेंगे। प्रिंस ने फाइल क्लोज की आपकी, तुम्हारी। किधर फाइल क्लोज किया? विन हमारा तुम्हारा जीरो है विन। सबर करो ना, अभी इतना बड़ा शेर मारा उसने तुमको दिखाई नहीं दिया? कसम से उस प्रिंस लड़का है कि लड़की है? प्रिंस मेरी जान है। नहीं लड़का है कि लड़की है? मेरी जान है। तेरी जान तो है लड़का है कि लड़की है कसम से ये बताओ। सस्पेंस में रहो तुम सस्पेंस में रहो तुम। नहीं शेर मारा तो लड़का होगा तो मुझे पता है। वो हमने व्हाट्सएप का बात किया ना तो उसने तुम तमीज में रहो, तुम क्या लगे हुए हैं? तुम ही कम करते हो ये कचड़ कुचड़ का। अल्लाह कसम बिल्ला मेरा व्हाट्सएप भी नहीं है। और अगर किसी को करना है तो रहने दो ना, तुमको क्या लेना देना है? तुम क्यों दूसरों का पर्सनल लाइफ में नहीं कोई इसको ना काला मुंह करवाना चाहिए। इसको मैं काला मुंह कर रहा हूँ यार, क्या है तुमको? अगर मैं अब्दुलरहमान थैंक यू जाकिया थैंक यू वेरी मच। किधर तुम जीतोगे? स्कोर नहीं है तुम्हारे पास, इसलिए कोई खेल नहीं रहा। किधर जीतोगे? एक मैच जीता है कसम से, किधर जीतोगी? चलो लास्ट गेम, तुम पावर दिखाओ अगर है तो। पावर है हम में, पावर तो क्वेश्चन मार्क भेजा, मुझे लगा। सारे डबल टैप करो, शेयर करो यार, सब डबल टैप करो, शेयर करो। खत्म हो गया ना तुम्हारा अब्दुलरहमान का कॉइन्स? नहीं ऐसा बात नहीं कर। हमारा सपोर्टर का मुकाबला ही वो अभी भी इधर है, वो अभी भी इधर है। आपसे अब मैच जीत चुके हैं। बोलेगा ना तो वो तुम्हें डंडा देगा। हाय प्रिंस वेलकम प्रिंस। सारे डबल टैप करो, शेयर करो यार, सब डबल टैप करो। मजाक हो रहा है यार, नाराज नहीं हो जाओ ओके प्रिंस। यला कब से जमा डबल टैप अब्दुलरहमान थैंक यू वेरी मच। 21 लेवल हो गया। अब्दुलरहमान और सरटोल फारूक है। वेलकम एवरीवन फॉलो जाकिया सानी। Don't welcome. Double tap. This is Francis. Okay, Francis. Okay, Francis. We are joking here. يا دبل افتح دبل يا جماعة، افتح دبل. يلا guys افتح دبل. Double guys. Welcome Afridi brother. 50,000 पनिशमेंट है मार्गोर देवानी पनिशमेंट को यार। थैंक यू सालूर गुलिन मार्गोर 4 फ्लावर गाइस 4 फ्लावर जाकिया सानी अमजद अफरीदी थैंक यू। 2 और यार 2 और अफरीदी वेलकम ब्रदर अफरीदी। आप लोगों को इफ्तिह डबल गाइस लाजिम, वी नीड डबल गाइस। 2 और यार डबल खोलो, 2 और डबल खोलो यार। तो और सिराज खान थैंक यू ब्रदर। वन मोर एक और यो बल डबल वर्ता बुलाओ के शेवता डबल के वरना डबल खोलते हैं। वन मोर गाइस
Anyways, we don't need double. खाली वन मोर दा कसे जाओ तुम थैंक यू एवरीवन पावर पाड़ में गए। ये देख खोल दिया डबल, खोल दिया डबल। खेलो तुम लोग डबल में ही लो इंशाल्लाह फ्रेंड्स। ओके आप प्रीति वेलकम। double guys, double guys, double. Thank you very much everyone. टॉप Double. 1 पे Siraj Khan, thank you brother. Double guys, double. Afridi double 5000 punishment है brother. सब मिलके 5000 पे यार, सब मिलके डबल में Thank you Afridi brother. Thank you Siraj. Thank you brother. ये देखो, ये हाल है तुम्हारा कसम से। क्या हाल? मैं तुम्हारा हाल देख रही हूँ, मेरा क्यों पूछ रहे हो ज़ियारत? अपना हाल देखो, तुमसे तो एक 5 बार नहीं हो रहा। साला ये बुक्कड़। हाल है तुम्हारा, इतना बात करते हैं कसम से। मैं अपना पावर दिखा चुकी, तुम्हारा पावर दिख रहा है यार बैठ के। किधर है पावर? हेलो बख्तावर, मुंह बंद करो अपना। अभी तुम्हें पता किधर है है पावर? फाइल क्लोज किया ज़ियारत का। चलो अफरीदी सब फॉलो के, अफरीदी फॉलो क्यों मैंने ना। थैंक यू ब्रदर। अफरीदी 5000 पनिशमेंट है यार, यो पनिशमेंट पे ऊपर यार, इस पे मैंने आज ना बैक सेटअप करके जाने इसको हम आज नहीं छोड़ेंगे यार।